तो दोस्तों, एक तोता सड़क पर था, शायद उड़ नहीं पा रहा था। तभी एक भले इंसान ने देखा और डब्बे की सहायता से तोते को उठाया और घर ले आए और कुछ खिलाते हैं और तोते को बहुत प्यार से देखभाल करते हैं। और अब तोते ने बोलने भी लगा और तोता खुद से नहाता और खुद से खाना खाने के लिए भी सीख गया। और अब तोता 3 साल का हो गया और तोते को रील्स स्क्रॉल करना भी सिखा दिए और तोता खुशी खुशी उस घर में एक परिवार का हिस्सा बनकर रहने लगा।